Hello and welcome to our special new show, Election Center, which takes you to the heart of the elections. Today we are coming to you from the election sector of the BJP. This is one of their main offices here in Western UP, from where they are coordinating the campaign for the entire Western UP. Remember, Western UP is the place where they have the first phase of polling. Joining us on the show today, we'll have some of the candidates. They'll be speaking to us. Also, of course, on the show, what we have are some special reports. Remember that BJP is now being accused of also being a family or a dynastic party, because about a dozen odd tickets have been given to family members, from Kalraj Mishra's son to also the Home Minister's son. We have a special interview with Pankaj Singh, the Home Minister's son, coming up in just a bit. Also on the show, we'll have some behind-the-scenes details. We'll be joined by Sushmita Dev, who was part of the Congress's UP team, to talk to us about what it means, what happened behind the scenes, and what it means to the BJP, the entire campaign now. We'll speak to them. Also, it's Western UP, the BSP and the Muslim factor. Which way are the Muslims voting? We'll speak to our guests. We'll have lots of those special reports coming up in just a bit. First up, let's just play out for you what Pankaj Singh said, and then we'll ask the candidates. Are all the parties on the same boat when it comes to families? We're at the Home Minister Rajnath Singh's residence. If you can see, a lot of people milling around here today, and the reason is that his son Pankaj Singh has just been given the ticket in Uttar Pradesh, Noida. Now it's interesting that Pankaj Singh is here with us, that he has actually been in the party for a long time, but his getting the ticket seems to have bagged all the headlines. How do you feel about the fact that other parties have immediately climbed on, and even though you have served in the party for a long time now, 15 years, you've also been leading the youth brigade there, and you're also one of the office holders in the state wing of Uttar Pradesh. But despite that, I think the Congress, the BSP have all piled on to say, my God, this is dynasty. I think I have been working as a BJP, very small worker of BJP since last 15 years. And this is my third term as General Secretary. I have served as secretary of Bharatiya Janata Party UP state unit. To ye sab karne ke baad, still people will say something, they'll analyze, and anybody can say something. But mujhe lagta hai ki in sab logon ko sabse pehle jaakar apne apne party mein dekhna chahiye, jo log bhi Congress, either Congress or Samajwadi Party, jo log bhi aaj in cheezon par bol rahe hain, unko dekhna chahiye unki party ko lead karne wale kitne samay tak unhone ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है. अब चाहे वो अखिलेश यादव जी को ले लीजिए, चाहे वो राहुल गांधी जी को ले लीजिए, उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन में पार्लियामेंट में आने से पहले कितने समय तक काम किया था. अच्छा. इसका जवाब उनके पास नहीं होगा. डू यू थिंक पंकज जी द मेन प्रॉब्लम इज जस्ट दैट यू नो न्यूज़पेपर्स रिपोर्टेड जस्ट 3 weeks अगो एट द नेशनल एग्जीक्यूटिव द प्राइम मिनिस्टर स्टेटमेंट दैट वी वोंट बी गिविंग टू एनी फैमिली मेंबर्स. And what has happened in this, when we look at the headlines, you know, there's a list out there, about 12, just in Uttar Pradesh, BJP is given to about 12 family members. Do you think that's the problem, that it comes very, very soon? And because BJP has made, you know, has made it an issue in the past. Look, I aur kya dekhkar, kiske kitne kaam ko dekhkar, पार्टी ने किसको टिकट दिया है, मैं इस पर तो बहुत कमेंट नहीं कर सकता. हो सकता है बहुत सारे लोगों के बारे में मुझे उतनी जानकारी नहीं हो जितना डीप एनालिसिस हमारे सीनियर लीडर्स ने या स्टेट के लीडरशिप ने हमारे किया होगा. मैं अपने बारे में मैं कह सकता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर की एक एक बात मैं उसको पूरे आदेश के रूप में मैं उसको स्वीकार करता हूँ. जो भी उनका उनकी सिर्फ इच्छा मात्र भी होगी उसको हम सब लोग पूरे सिर झुकाकर उसको स्वीकार करते हैं. और बिल्कुल सही बात है, स्कूल से निकल कर सीधे संसद में बैठना, स्कूल से निकल कर सीधे असेंबली या पार्टी में कोई चला जाए तो इस तरीके की डायनेस्टिक पॉलिटिक्स यहाँ के लोकतंत्र में बिल्कुल नहीं चलनी चाहिए. एक बात तो आपके यू नो स्पीच से ही हमें नज़र आ रहा है कि जो आपके जो फादर के सपोर्टर्स हैं और आपके जो फादर की जो यूएसपी की बात की जाए तो उनके ओरेटरी स्किल्स, द वे ही स्पीक्स,
is his big plus point. Sab kehte hain ki, I mean, he is the big star campaigner and the, you know, most prominent face of the party in Uttar Pradesh. What would you say is your USP for people trying to get to know what Pankaj Singh is about? No, I think I leave it to my workers and people. They analyze me and they only will decide that what is my USP. I just don't want to comment. What is the advice anything. Your father gave you? He must have given you some advice. No, we don't talk politics in family. We don't talk politics in family. Really? Yeah, yeah. He never ever said anything regarding this election or that election. Never. I don't get any suggestion from him regarding my but political career. But when your name came out yesterday, you must have had a conversation. Share with us. No, I met him. Yeah. I met him. I just took his blessing. लेकिन इसपे क्या हुआ, कैसे तुम्हें जाना है, what क्या कैसे election लड़ना, इन सब चीजों पर हम सब लोगों का कोई discussion कभी भी. तो एडवाइस भी नहीं देता, तो मतलब कोई तो एडवांटेज होगा. नहीं, पॉलिटिकल उस पर उन्होंने हमेशा सिर्फ एक बात कही है कि बहुत ग्राउंडेड रहकर काम करना है. जमीन पर रहकर काम करना है, वर्कर्स के साथ रहकर काम करना है, उनकी फीलिंग्स का ध्यान रखकर काम करना है, यही चीज़ें उन्होंने हमेशा कही. एक जो चैलेंज आप लोगों के लिए है इन वेस्टर्न यूपीएस, बिकॉज ऑल द नोएडा इज अ लिटिल डिफरेंट, इज इवन व्हेन योर फादर वन द इलेक्शन फ्रॉम हियर फ्रॉम गाजियाबाद इन 2009, ही हैड द जाट with him. RLD was one of your allies at that time. Now the RLD is not with the Congress or Sapa, but they're also, you know, the Jats have said that, you know, we don't want to vote for the BJP. A section of the Jats have already said that. Is that worrying for you? No, not at all. I think everybody will come along with us and we'll win comfortably and we'll win more than 300 seats in UP. I'm very much confident. And और सिर्फ कहने के लिए नहीं, आई हैव बीन सीइंग वॉचिंग दिस सिंस लास्ट मेनी मंथ्स, चाहे वो परिवर्तन यात्रा हो, युवा सम्मेलन हो, बहुत सारे अलग अलग सम्मेलन हम सब लोगों ने किया, तिरंगा यात्रा मैंने किया, युवा सम्मेलन को मैंने ऑर्गेनाइज़ किया, ये सब हमने देखा है. और जिस तरीके का रिस्पॉन्स था लोगों का, मैं ये देख के मैं कह सकता हूँ कि हम सब लोगों को, लोगों का जिस तरीके से साथ मिल रहा है कि लोग आएंगे और हम लोगों की 300 से भी अधिक सीटें मिलेंगी, और दोनों के काम में भी. और एक तो स्टेट में समाजवादी पार्टी और सेंटर में हमारी जो NDA की गवर्नमेंट चल रही है. अखिलेश यादव 5 साल के बाद, मतलब लगभग 5 साल पूरे होने वाले हैं, उस पर वो कहते हैं कि मैं ये अगली बार आऊँगा तो करूँगा. अभी ट्रेनी चीफ मिनिस्टर था, काम नहीं कर पाया. लेकिन उस चीज़ का खामियाजा हमारे उत्तर प्रदेश के लोगों को क्यों भुगतना पड़े, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है. अगर नहीं कर पा रहे थे तो वो छोड़कर उनको अलग हो जाना चाहिए था. लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता के साथ, यहाँ के यूथ के साथ खिलवाड़ करने का हक इस डेमोक्रेसी में किसी ने किसी भी नेता को नहीं दिया है. और जहाँ तक अगर मैं दूसरी तरफ NDA की बात करता हूँ, तो मोदी जी के 2.5 साल के ही पूरे टेन्योर में अगर मैं देखूं, तो मैं लगातार मैं इतनी सारी बातें मैं गिना सकता हूं जिसमें कि लंबा टाइम हम सब लोगों को लगेगा, चाहे वो फिर कुछ भी, कोई भी बड़ा क्षेत्र. यू आर अबाउट 40 इयर्स ओल्ड, राइट? एंड योर ऑपोजिशन इज आल्सो बीइंग कॉल्ड अ वेरी यंग पेयर, इवन दो दे आर ओल्डर देन यू, अखिलेश यादव एंड राहुल गांधी. हाउ डू दे से यू शुड हैव टू, यू नो, यू हैव टू असेस योर एनिमीज, नो योर एनिमीज मच बेटर. How would you assess that team? And, you know, they also have Priyanka Gandhi this time taking a much more active interest. How would you assess your rivals? I think, political rivals ho sakte hain. Alag-alag vichardhara hum sab logon ki ideology ho sakti hai. Lekin ultimately, mujhe lagta hai ki koi enemy ki tarike se nahi. I don't take anybody as enemy in politics. लेकिन अलग अलग आइडियोलॉजी को लेकर हम सब लोग आगे बढ़ रहे हैं. अल्टीमेट एम सबका होना चाहिए, तो बहुत ही ईमानदारी, बहुत ही ट्रांसपेरेंसी के साथ चलते हुए अपने स्टेट का, सोसाइटी का डेवलपमेंट एक एम होना चाहिए. यही मैं अपील सभी से करता हूँ, अपने एज के, अपने जितने भी यूथ हैं, मैं उन सब लोगों से मैं बार बार ये अपील करता हूँ कि हम सब लोग अलग अलग पार्टी में हो सकते हैं, अलग अलग आइडियोलॉजी पर हम सब लोग काम कर रहे हो सकते हैं, लेकिन हम लोगों को जो पहले या आज भी कई लोग बहुत सारी चीज़ों को जो मेन इशू है, जो मेन फोकस है, उससे अलग करना चाहते हैं, उससे अलग नहीं होना है, बल्कि हम सब लोगों को जो एक्सपेक्ट लोग करते हैं आज के जनरेशन से, उस तरीके से हम लोगों को अपने कदम आगे बढ़ाने चाहिए और डेवलपमेंट ओरिएंटेड पॉलिटिक्स होनी चाहिए. सबका साथ सबका विकास की पॉलिटिक्स अब होनी चाहिए. यही अपील मैं बार बार मैं करता हूँ. पंकज सिंह, थैंक यू वेरी मच. गुड लक विद योर कैंपेन. थैंक यू सो मच. थैंक यू.
So is it family first, which is now uniting all the parties? I'm of course with some of the, we have the BJP's candidate here from Modi Nagar, Dr. Manju Sivaj. We also have the two social media campaigners, Sanjay Rai, who is in charge of the entire UP BJP campaign, and also Harsh Chaturvedi, who is coordinating it here for this region. Also joining us from the Samajwadi Party in Lucknow, Navid Siddiqui, and from the Congress's UP team, which was working out the alliance, we have Sushmita Dev. If I can first go across to you, Navid Siddiqui ji, aapne suna Pankaj Rai ne kya kaha? Kya aap manenge ki agar Bhajpa, Sapa aur Congress mein agar ek cheez hai jo sab mein common hai, wo yehi hai ki sab mein families ko ticket diya gaya hai? सुमित्रा जी, जैसा कि फैमिलीज़ की जहाँ तक बात है, तो हमारे मैं यही आपसे गुजारिश करूँगा कि हमने फैमिलीज़ को इतना वो नहीं दिया है प्रेफरेंस जितना कि भारतीय जनता पार्टी ने दिया है. और ये सारी चीज़ें निकल के अभी आई हैं. जितने भी सीट्स आप देखेंगे और अगर आप उसको टैली करें, तो कोई कहीं ना कहीं कोई किसी का कोई बेटा है या कोई उसका नेफ्यू है. इस तरीके से उन लोगों ने अपने लोगों को टिकट दिया है, फैमिलीज़ को. जो हम लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि हम फैमिली पॉलिटिक्स करते हैं, हम फैमिली पॉलिटिक्स नहीं करते हैं. नंबर वन, हम पॉजिटिव पॉलिटिक्स करते हैं. और पॉजिटिव पॉलिटिक्स में हम बिलीव करते हैं कि अखिलेश यादव जी ने जो भी डेवलपमेंट किए हैं, आज की डेट में जो भी मैनिफेस्टो में 2012 में हमारा मैनिफेस्टो था, उसमें जो भी हमने प्रोमिसज़ किए थे, उनको सबको फुलफ़िल किया. और जो भी प्रोमिसज, जो भी मैनिफेस्टो में चीज़ें नहीं थी, उसको भी हमने जा करके पूरा किया. लाइक मेट्रो हमने चलाई, लाइक ताज एक्सप्रेसवे को आप ले लीजिए, या फिर जितने भी दलित भाई हैं उनके घर में, उनके एरिया में सौर ऊर्जा का प्लांट, सोलर प्लांट उन्होंने लगवाए. ये हमारे मैनिफेस्टो में नहीं था. वी ऑल नो, वी आर टॉकिंग अबाउट द फैमिली पार्ट नाउ. या ऑफ कोर्स हम आपके, यू नो, दैट्स अ सेपरेट स्टोरी की सपा ने क्या किया उत्तर प्रदेश में. वी आर टॉकिंग अबाउट द फैमिली एंड कितने लोगों को टिकट दिए गए. सुष्मिता देव, आई वॉन्ट टू कम इन ओवर हियर द कांग्रेस, एंड आई एम श्योर यू हैव ऑल्सो बीन आस्क्ड बिकॉज योर फादर वॉज द MP फ्रॉम द सीट दैट यू आर नाउ द रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम. How do you react to the fact that now even the BJP has about... Okay, I understand. I respect that, sir. But 12 people, at least just in UP this time, there are other candidates from the other states as well. Other states as well, Sushmita Dev. How do you react to this? Is it something that is the binding factor with all states, with all parties? See, I'll tell you, Sunetra... many of the double standards by the BJP have been exposed in the last couple of years, and they have made such a big issue about dynastic rule. But when it comes to them, they have proved that they believe in the same thing. Having said that, that coming from a political dynasty can't be a qualification, and neither can it be a disqualification. But I think every party in giving a ticket must look at the competence and the winnability of the person. At least that's how Congress functions. There are enough examples of dynasties whose fathers have been in politics and have not got tickets, but somehow that is never highlighted. But it is BJP who has always condemned something like that without logic, and today they are guilty of the same thing. So it's yet another double standard that's been exposed. Sanjay ji, you want to respond to that? अभी जो आप लोग बात कर रहे हैं, मैं जैसा समझ रहा हूं कि परिवारवाद की जो बात है देश के अंदर, बीजेपी यदि नहीं होती, मोदी जी नहीं होते, तो शायद परिवारवाद की बात ही नहीं हो रही थी. नंबर वन. नंबर टू, बीजेपी में टिकट दिए गए जिन लोगों को भी, जैसे कि अभी माननीय पंकज जी की बात हो रही है, पंकज जी बीजेपी में एज ए पॉलिटिकल वर्कर, एज ए पार्टी वर्कर, तीसरे टर्म वो पदाधिकारी हैं. वन मिनट. दूसरी बात कि जो भी हमारे लोग हैं वो पार्टी में काम किए हैं, काम के आधार पर जो है कि टिकट मिला. और तीसरी और बात है कि मैं अगर फैमिली की बात करता हूं, अगर आप चीज पूछनी थी, जैसे कि आप फैमिली, आप जो कि पंकज जी की बात आप मान ली, वो बहुत दिनों से वो यूपी के भी कार्यकर्ता रह चुके हैं, लेकिन जो लोग जिन्होंने अभी ज्वाइन किया, जैसे BSP से मौर्य जी आए हैं, उनके फैमिली को भी दिया गया है. देखिए, ऐसा है कि मौर्य जी को जो टिकट दिया गया है वो उनको दिया गया है, उस टिकट का निर्णय मौर्य जी लेंगे. जो हमारी सहयोगी पार्टियां हैं उनको हम टिकट छोड़ते हैं, 5 टिकट हमने छोड़ दिया, 7 टिकट छोड़ दिया, वो निर्णय लेंगे ना कि वो किनको लड़ाएंगे. यहाँ एक दूसरी जो बात छूट रही है वो मैं बोलना चाहूंगा, वो बात यह है
कि कांग्रेस इतनी बड़ी पार्टी जिसकी 10 साल सरकार थी, वहां जब निर्णय बड़े लेने होते हैं तो सोनिया जी होंगी, सोनिया जी के तुरंत बाद सोनिया जी और राहुल जी के बीच में होंगे 50 ऐसे बड़े बड़े कमलनाथ जैसे नेता, दिग्विजय सिंह जैसे नेता। क्या निर्णय वो लोग ले पाते हैं? क्या निर्णय कौन लेता है? राहुल गांधी लेते हैं। फिर वहां से अटकता है अगर कुछ तो फिर कौन निर्णय लेता? प्रियंका गांधी लेते हैं। और मैं समाजवादी पार्टी जहां का परिवारवाद है, एक परिवार में कितने लोग एमएलए एमपी हैं, एक पर उनके निर्णय, पार्टी का निर्णय सैफई में लिया जाता है, उनका निर्णय परिवार में नहीं। हमारे पार्टी में कोई भी निर्णय, हमारे पार्टी में कोई भी निर्णय, वन मिनट, वो जो है किसी का लड़के नहीं लेते हैं। यू मेड योर पॉइंट, नाविद जी प्लीज रिस्पॉन्ड टू दैट। ही इज मेकिंग द पॉइंट अबाउट योर फैमिली इट बीइंग लिमिटेड टू वन फैमिली। सुमित्रा जी, जहां तक वन फैमिली की बात अभी आपने की है, जो आपके सीनियर और दीगर दानिश्वर प्रवक्ता एक बैठे हुए हैं, इन्होंने जो ये जिक्र किया है, तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि कहीं ना कहीं देखिए एक कल्चर है हमारे यहाँ कि एक डॉक्टर होता है तो वो चाहता है कि मेरा बेटा जो है वो डॉक्टर बने, एक इंजीनियर है वो चाहता है मेरा बेटा इंजीनियर बने, एक बिजनेसमैन है वो चाहता है मेरा बेटा मेरे बिजनेस को टेक ओवर करे, तो कहीं ना कहीं, तो फिर पॉलिटिशियन अगर ये चाहता है कि मेरा बेटा अगर पॉलिटिशियन बने तो उसमें हम परिवारवार ले आते हैं, तो ये क्यों हम लाते हैं? ये हमारी सोच, अगर हम दूसरे अपने जितने भी फील्ड्स देखें उसमें जब हम ये नहीं सोचते हैं, तो पॉलिटिक्स में अगर हम ये सोचते हैं तो कहीं ना कहीं ये गलत। हर इंसान ये चाहता है जिस फील्ड में है मेरा बेटा भी इसी को टेक ओवर करके आगे बढ़े। वन सेकंड नाविद जी, आई थिंक द क्वेश्चन इज, आई गेस इन उत्तर प्रदेश नाउ नो वन कैन, इट्स लाइक पॉट कॉलिंग द केटल ब्लैक, एवरीबॉडी हैज फैमिली। अगर हमारी 5 सीट्स निकली तो मैं उसको क्लियर कर दूं कि जनता ने मैंडेट दिया है, मैंडेट इज गिवन बाय द परिवार का है, परिवार लोगों को लगा कि ये बंदा कुछ कर सकता है, क्या आपके बारे में भी भाजपा से भी ये पूछे जाएगा? ये एज अ कैंडिडेट आप बताएं कि आप लोग पहले जो कांग्रेस के खिलाफ कहते थे कि वो डायनेस्टिक पॉलिटिक्स है, अब आप देखिए कांग्रेस तो शुरू से ही डायनेस्टिक रही और कांग्रेस ने तो किसी को मौका ही नहीं दिया उभरने का, चाहे वो उनको राजीव गांधी को प्राइम मिनिस्टर बनाना हो, चाहे अब वो राहुल गांधी के लिए प्रमोशन करें। आप खुद सोचिए कि क्या राहुल गांधी डिजर्व करते हैं टू बी अ प्राइम मिनिस्टर। सुष्मिता, डू यू वांट टू रिस्पॉन्ड टू व्हाट संजय राय ब्रॉट अप, दैट बेसिकली द डिफरेंस बिटवीन द बीजेपी इज, यस दे मे हैव अ फ्यू टिकट्स, अ डजन फ्रॉम यूपी टिल नाउ, बट द डिसीजंस इन द कांग्रेस पार्टी आर ओनली टेकन बाय वन फैमिली। हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड टू दैट? See, Sunetra, I'll tell you something. Just like the BJP has a system within the party, how selections are made, today you have seen that for every single state, we have a separate screening committee, we have different PCC presidents, and we have the chief election committee. So it is absurd for somebody to say that it is one single family that's taking a decision. And BJP, I can give hundreds of examples before UP where there's dynasty, whether it is Anurag Thakur, Poonam Mahajan, Dushyant Singh, and so on and on. So please, I think, please have a reality check and admit the fact that you, BJP as a party, always makes issues when it comes to Congress party, but they have done the same thing right from the start. There's nothing new. It's been done before. I think we're going round and round. I want to... an individual, and they are giving their mandate. What is the problem then there? Okay, now then that applies to everybody. I just want to take a quick. मुझे ये नहीं लगता कि उसमें दिक्कत क्या? Quick look at the alliance. If we can just tackle the UP Congress Sapa alliance, just ask the BJP's reaction 1 second. I just want to ask you, Sushmita, how would you respond to what people are saying that this working out the alliance is the first, you know, decision that people are saying that Priyanka Gandhi is taking? Would you accept that? See, Priyanka ji has been involved in UP before also, and there's absolutely no doubt that she has played a very proactive role in the alliance. But please understand, right, it is Rahul Gandhi ji who's our vice president, who has made a team for every state, whether it is Punjab, whether it is Goa, whether it is UP, and Priyanka ji is a part of the UP team. We have said so. Even Gulam Nabi ji today in the Indian Express has said so. Okay. मैं एक बात केवल जोड़ना चाहूंगा कि अभी इन्होंने अनुराग ठाकुर जी की बात किया,
आप देखिए अनुराग ठाकुर जी सेकेंड टर्म हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, लेकिन उनको मिनिस्टर नहीं पार्टी ने बनाया। राहुल जी हमारे किसी स्टेट में बता दीजिए कि एक सीएम हो और उनका लड़का उस स्टेट का प्रेसिडेंट हो या उस स्टेट के दूसरे डिसीजन लेता हो, या हमारे नेशनल प्रेसिडेंट है उनका बेटा जो है उस वाइस प्रेसिडेंट होता हो। आई वांट टू गेट अ रिएक्शन अबाउट द अलायंस। हर्ष जी, यू मैनेज द वेस्टर्न यूपी, ये हाउ मच ऑफ अ बज इज द अलायंस क्रिएटिंग? इज द बीजेपी स्केयर्ड ऑफ द Sapa and Congress alliance? No, not at all. It's a myth which is being spread. I would rather say that's like we have got our enemies in front of us together, and like we'll have a clear-cut majority. We are going to sweep UP at any cost, and I'll take on this point of Susmita ji. Today, Aparna Yadav was trending though. As social media head, how were you handling that? You see, our party believes in not promoting any individual Sumitra. Or any candidate as an kind of a threat on the social media. Yeah. Navid ji, please, yeah. Very quickly. We want to play out a Sumitra ji, Aparna Yadav ji ki jahan tak baat hai. Ek minute, let me speak. Sumitra, please. प्लीज लेट मी कम इन, लेट मी कम इन, लेट मी कम इन प्लीज। आप सब लोग दिगर दानिश्वर लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, और मुझे पूरा यकीन है कि आप सब जितने भी हैं डिबेट्स के जितने आदाब हैं और तमीज़ और तहजीब है जानते हैं। मुझे अगर मौका दे रही हैं सुमित्रा जी तो मुझे बोलने दीजिए। अपर्णा यादव जी को अगर चाहते नेताजी तो अपर्णा जी को वो MLC बना सकते थे, वो अपर हाउस में भेज सकते थे, वो राज्यसभा भेज सकते थे, लेकिन नहीं, उन्होंने कहा कि इफ़ यू वांट टू वर्क, इफ़ यू वांट टू, अगर आपको पूरा डेडिकेशन आपका पॉलिटिक्स में है, आप लोगों की सेवा करना चाहती हैं, आप इस क्षेत्र में आना चाहती हैं, तो आप जाइए फील्ड में, आप जाइए देखिए लोग आपको क्या करते हैं। अगर आपको लोग जिताते हैं, आपको मैंडेट देते हैं, तब तो ठीक है। तो हमारे यहाँ नेता हमारे आदरणीय रफीकुल मुल्क हिंदुस्तान जनाब मुलायम सिंह यादव साहब, नहीं उन्होंने उन्होंने टिकट दिया अपर्णा जी को, उन्होंने अपर हाउस में नहीं भेजा। लेट मी क्लियर नावेद जी, आई एम जस्ट गोना हैव टू कट यू ऑफ टू जस्ट प्ले आउट माय कॉलीग एंड देन वी विल कम बैक। We'll just play out my colleague Siddharth Pandey's special report from Western UP on the BSP and the Muslim vote. What's happening there? We'll get reactions Agreed. After that. Take a look. BSP candidate from Shamli, Muhammad Islam. The current seat is held by the Congress, which has now tied up with the Samajwadi Party. And there is a head-to-head fight for the minority vote. पहले हमारी जो 200 seats थी वो जो है 1500 के अंतर से हार गई थी, क्योंकि मुस्लिम चला गया था समाजवादी पार्टी। समाजवादी पार्टी का कोई वोट बैंक नहीं है, कांग्रेस का कोई वोट बैंक नहीं है, इसलिए ये कोई गठबंधन ही नहीं बना। शामली हैड रेफ्यूजीज फ्रॉम द 2013 रायट्स इन नेबरिंग मुजफ्फरनगर। मंथ्स लेटर द बीजेपी स्वेप्ट द लोकसभा इलेक्शंस। मायावती हैज फील्डेड अ रिकॉर्ड 97 मुस्लिम कैंडिडेट्स, होपिंग अ दलित मुस्लिम कॉम्बाइन अबाउट 39% ऑफ द वोट्स विल ब्रिंग हर टू पार। A decisive vote by Muslims in the area like Shamli, where Muslims comprise 30% of the population, can tilt the balance. In the 2012 state election, 1 in 7 seats where the SP and the BSP were in direct contest had a margin of victory of less than 1%. Now with the SP and the Congress allying, the BSP may have a hard fight for the Muslim vote here. मुझे ऐसा लगता है कि लोग हमारे इस गठबंधन के साथ हैं। वो कांग्रेस को और समाजवादी पार्टी को अपना चेहरा नेता मान चुके हैं, पार्टी मान चुके हैं, अपना घर मान चुके हैं, वो इसके साथ जाएंगे। मायावती इज होपिंग टू अट्रैक्ट द मुस्लिम वोट। द पार्टी आल्सो होप्स टू कीप इट्स दलित वोट बेस इंटैक्ट एंड विद द कॉम्बिनेशन ऑफ मुस्लिम एंड दलित वोट परहैप्स द पार्टी हैज अ चांस ऑफ मेकिंग इट टू लखनऊ। व्हिच वे विल द वोटर वोट, दैट रिमेन्स टू बी द बिग क्वेश्चन। इट्स शामली विद राकेश सिंह, सिद्धार्थ पांडे फॉर NDTV। So are you worried about the Dalit votes? Dalit गठबंधन की बात अभी हो रही थी, मैं एक मिनट गठबंधन पे बोलना चाहता हूँ। एक मिनट नहीं है। गठबंधन इसलिए अखिलेश जी विकास की बात इतनी करते हैं, मेट्रो की और अधूरे रोड की, एक्सप्रेसवे की, यदि विकास में इतने उनके दम थी तो उनको गठबंधन में क्यों जाना पड़ा? कांग्रेस में कांग्रेस से गठबंधन करने देखिए, अभी आदरणीय मायावती जी की बात हो रही थी और मैं अभी आपकी जो वो चल रहा था उसमें मैंने सुना मायावती जी ने एक चीज़ साफ कही अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में और अपनी कुछ टीवी चैनल से जो उन्होंने मुखातिब हुई हैं, उन्होंने एक बात बहुत साफ कही है कि अब की अगर हम सरकार में आते हैं तो हम जो है स्मारक नहीं बनाएंगे, हम पार्क नहीं बनाएंगे, हम स्थल नहीं बनाएंगे, हम मूर्तियाँ नहीं लगाएंगे, हम सिर्फ विकास करेंगे। कहीं ना कहीं मुतासिर हुई है वजीर आला उत्तर प्रदेश जनाब अखिलेश यादव के काम से,
कहीं ना कहीं अखिलेश यादव जी जो बासलाहियत बासलीका बाशौक बाजौला उनकी एक चीज से वो कहीं ना कहीं मुतासिर हुई है. दिस डिस्कशन विल कंटिन्यू एंड रिमेंबर इट स्टार्ट्स द वोटिंग स्टार्ट्स फ्रॉम वेस्टर्न यूपी and as it progresses perhaps the entire scenario could change. That's the exciting thing about elections. Election Center will keep bringing you that change, the trends, all of it. Stay with us here and tune in again tomorrow at 9:30. Till then, goodbye.